कैसे हो आप सब। आज हम आपको एक इंडिका विस्टा गाड़ी का रेडिएटर का जो फ़ैन है वो वाइब्रेशन कर रहा है, उसको कैसे सही करेंगे ये बताने वाले हैं। सबसे पहले तो हमें गाइस इसके जो रेडिएटर फाइल को खोलने से पहले इसके जो आगे हमारी चीज़ें आ रही हैं उसको हमें हटाना पड़ेगा। इस गाड़ी में सबसे पहले तो गाइस इसका जो हमें एयर कैलेंडर है वो निकालना पड़ेगा। उसको निकालने के बाद हम जो रेडिएटर फ़ैन खोल पाएंगे। तो हम रेडिएटर फ़ैन को खोलने वाले हैं अभी। सबसे पहले हमें जो एयर कैलेंडर निकालना पड़ेगा। एयर कैलेंडर हम निकालने वाले हैं अब। एयर कैलेंडर के सबसे पहले जो स्क्रू वगैरह लगे हुए हैं हमें उसको खोलो, और खोलने के बाद इसको उठा दो। और इसमें जो हमारा रेडिएटर का फ़ैन है वो उसकी खोलने के बाद ही पता चलेगा कि वाइब्रेशन कहाँ से आ रही है इसकी। तो चलिए हम फटक से इसको खोल लेते हैं। अब रेडिएटर का जो फ़ैन है, अब एयर कैलेंडर हमारा जो खुल गया है इसको उठा लेना है। और अब हम इसकी जो वायर्स लगी हुई हैं रेडिएटर फ़ैन की इनको अलग करेंगे इनके कपलर में। और ये देखिए गाइस, जो हमारा रेडिएटर फ़ैन था वो हमने यहाँ से निकाल लिया है। ये हमारा जो है इंडिका विस्टा का जो रेडिएटर फ़ैन है, और इसकी जो एक मोटर ख़राब है। और गाइस ये देखिए, ये इसमें से एक जो मोटर है ये इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम थी। इसका जो बुश है इसमें प्लेट में होता है वो ख़राब था, और ये इसकी है कार्बन प्लेट। और ये देखिए गाइस, हमने जो है रेडिएटर फ़ैन की मोटर को रिपेयर कर लिया है, सब कुछ ऐसे फिक्स कर लिया है। गाड़ी स्टार्ट करके दिखाने वाले हैं। ये देखिए गाइस, अब इसमें कोई भी नई साउंड आ रही है वाइब्रेशन की, सिर्फ हमारा जो गाड़ी का इंजन है उसके चलने की आवाज़ आ रही है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें।